लेकिन 1 सेकंड। हट साला, कौन है बे तू? हमारे ऑटो के ऊपर क्या कर रहा है? अरे भैया गुस्साइए मत, हमको खांसी का बीमारी है इसलिए इधर उधर पहुंच जाते हैं। नीचे उतर साला। अबे अबे रुक जा बे, मेरा ऑटो लेके कहाँ जा रहा है बे? अरे रुक जा भाई प्लीज यार। अबे साला रुक जा बे, इधर कहाँ लेके आ रहा है? मर जाऊंगा बे साले। मैं तारी हूँ। अरे भगवान बचा ले। खाली बात।